ये एलजी का 5 स्टार रेटिंग के साथ में फुल्ली ऑटोमेटिक फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन है, जिसमें प्रॉब्लम ये आ रहा है कि ये टच का बीप साउंड जो आपको मिल रहा है, बार बार बीप साउंड इस तरह से हो रहा है। देखिए, तो ये ऑन करते ही इस तरह से हो रहा है और ऑन ऑफ खुद से हो जा रहा है, आगे प्रोसेस नहीं हो रहा है। तो इसका डिस्प्ले में ये प्रॉब्लम है। इसको खोल लेंगे हम लोग डिस्प्ले को, जो कि टच डिस्प्ले में इसमें प्रॉब्लम है। जो ये ग्लास जैसा टच वाला रहता है वही में प्रॉब्लम है। तो इसको हम लोगों ने खोला है तो ये पानी जैसा आपको दिख रहा है। देखिए, भीगा हुआ है, पूरा गीला हुआ है। इसका जो प्रिंट होता है, सेंसिंग प्रिंट, वो पूरा का पूरा मिट जाता है पानी लगने से। ये अक्सर तब होता है जब हम गीला हाथ से यहाँ पे टच करते हैं बार बार, और ये वॉशरूम वगैरह में रखा रहता है तो इस तरह का मॉइस्चर आ जाता है, जो कि नहीं आना चाहिए। तो यही इसमें प्रॉब्लम था। इसका प्रिंट अभी उखड़ा नहीं है, तो हम लोग इसको ड्राई कर दिए अच्छे से, और कपड़े से पोंछ के बहुत अच्छे से ड्राई कर दिए। तो अभी ये काम कर रहा है, स्पिन भी हो रहा है, और पहले जो बीप का साउंड आ रहा था वो नहीं आ रहा है, टच नहीं हो रहा है। तो इसको हम लोग पानी वाले हाथ से, गीले वाले हाथ से इसको नहीं यूज़ करना है। तो ये प्रॉब्लम से आप बचेंगे। ये अभी 2 साल ही नहीं हुआ है इस मशीन को, तो 1 साल कुछ महीना ही हुआ है, और ये प्रॉब्लम आया था। तो इसको अभी हम लोगों ने सॉल्व कर दिया है ड्राई करके। प्रिंट उखड़ जाता तो नया लगाना पड़ता। तो अभी बिल्कुल ठीक चल रहा है, और अभी इसका ड्रेन हॉज भी पूरा गंदा है, तो उसको साफ़ कर देंगे।